37, तो सम ऑफ टू नंबर जो है वो 22 है और सम ऑफ देयर स्क्वायर इज 404। हमें प्रोडक्ट निकालना उन दो नंबर का। मान लेते हैं ए और बी दो नंबर है, इनका सम कितना दे रखा है 22, और इनका स्क्वायर का सम कितना दे रखा है 404। ठीक है, तो अगर हम इस वाली इक्वेशन को फर्स्ट इक्वेशन मान लेते हैं, इसका स्क्वायर करते हैं होल स्क्वायर ए प्लस बी में, इनके प्रोडक्ट का स्क्वायर प्रोडक्ट निकालना है। इनका प्रोडक्ट कितना होगा 22 का स्क्वायर। तो इसे इस आइडेंटिटी ओपन करेंगे, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab इज इक्वल टू 22 का स्क्वायर विच इज 484। अब हमें पता है ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर 404 है, प्लस 2ab इक्वल टू 484। और उसके बाद हम 404 को साइड ले जाएंगे राइट हैंड साइड, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 80 बचेगा, और ए बी क्या आ जाएगा हमारा 40 डिवाइड बाई 2। तो हमारा ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है, ऑप्शन बी।